अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है ट्रैक्टर के बड़े टायर के वाल आप लोग कैसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है, जो टूट गया है उसे फिर से कैसे बना सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दूँ, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों में शेयर करना।